internationally rated chess player for over a decade now, and you've been associated with Art of Living since long and have traveled not just in India, in Europe, Eurasia, and have touched lives of more than 70,000 people in different walks of life. Now, Gurudev kehte hain, humility and wisdom is a very rare combination. And this is what we see in Amol Bhaiya. One of the key teachings of Bhaiya involve discipline, commitment, and devotion, that is love. And today we have with us to share his insights on this aspect of love, devotion. Over to you, Bhaiya. We have some questions. So, Bhaiya, you can suggest us how do we go about, like, you can start and then we ask the question or whichever. Okay, I will just speak few words and then I'll face the questions. Okay. I think Art of Living is the only place where people would love to face questions. Because jisko kar nahi usko dar nahi, aise bolte hai. We all are on the path of devotion. So there are no mishap or misdeeds. So we don't fear to face questions in life. Isn't it? And when we know that, we are not a doer, then what's harm in facing the question? Once Gurudev has said very nice thing, na karta si, na bhokta si, mukta eva si sarvata. See, this one line says everything, actually. And this is devotion, nothing else. That my Lord, my Guru is with me and He loves me very much. And He will never let me down in my life. When we have this thing in our heart, in our mind, nothing can shake us in the world. No? Bhakti, today's topic is bhakti, no, devotion. Devotion is very, you know, superficial word. Bhakti mein sab aata hai. Bhashantar literal nahi ho sakta, na? Bhakti means what? Bha, ka, ta, I. Jo humara bharan poshan kare, nourishment. Na? Ka, mani jo janne ka madhyam hai. We say no, ka, what? Ka means what? The faculty of knowing. Ta means tarna, savior. And E means divinity, Ishwari. So, jo humara bharan poshan kare, jo har cheez antar bahya jagat ka janne ka madhyam hai, jo hume tarti hai, aur jo pavitra hai, shuddh hai, usi ko to bhakti bolte. Char gun humme hone chahe, aise bolte. Shakti, yukti, mukti, aur bhakti. So what is bhakti? Gurudev says, no, we all have experienced in our life what bhakti is. Says the pinnacle of love is bhakti, devotion. Aisa prem jisme jo shuddh hai, jisme sakha bhav hai, jisme sneha hai, vatsalya hai, us purna prem ko hum kehte hain bhakti. And that we have experienced with Gurudev. Now, what happens when we see Gurudev? Something happens, no, inside. Yeah. That is called bhakti, which can be experienced, but can be expressed also, but cannot be, cannot be explained. Cannot put it in words. It's totally experiential thing. Bhakti. Yukti ko phir bhi define kar sakte. Shakti ko phir bhi kar sakte. Bhakti ko kaise kare? So bhakti ye vishleshan karne ka cheez nahi hai. ये अनुभव करने की चीज है और हमारे जीवन में वो आ गई. इससे बड़ा मैच्योरिटी का साइन कुछ और नहीं. इससे बड़ा भाग्य का कोई बात और नहीं. Somebody asked गुरुदेव, you were talking about भगवत गीता, so how it is useful in day to day life, because our भगवत गीता is full of what? कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग. There is no योग योग. I mean there are no coincidences. Yeah. So गुरुदेव nicely explained. He said, okay, what is your favorite food? If I ask you what is your favorite food, maybe gulab jamun. Okay, but when जब से पैदा हुए तो गुलाब जामुन का ज्ञान लेके नहीं आया ना. किसी ने तो बताया गुलाब जामुन is round in shape, sweet in taste. Yeah, so वो क्या हो गया? ज्ञान हो गया. अभी ज्ञान हो गया तो कहाँ मिलता है या कैसे बनाए, उसके लिए जो effort लेंगे ये कर्मयोग हो गया. अभी गुलाब जामुन खा लिया, अभी वो अच्छा लगने लगा. What is your favorite? It has become our favorite gulab jamun. That is bhakti.
सो इफ यू रिमूव दिस थ्री थिंग्स फ्रॉम अवर लाइफ नथिंग रिमेन्स. बट ऐसे बोलते हैं सबसे उच्चतम भक्ति है, पर जो भक्ति में भी है वो भक्ति यदि सेवा में परिवर्तित नहीं हो तो वो भक्ति भी अधूरी. अब भक्त कैनॉट सिट एट वन प्लेस एंड जस्ट कीप सिंगिंग सत्संग. जो सत्संग में मस्ती आई, अभी देखो इतना सुंदर गा रहे थे वो, मैं दो मिनट पहले जो है ना मेरा भी आंखें बंद हो गया. तो वो इतना सुंदर गा रहे, इतना सुंदर वो अनुभव है, वो बाटे बगैर भक्त बैठ ही नहीं सकता एक जगह. दिस इज योर एक्सपीरियंस एज वेल, और मैं दोनों मैड बन गया. भक्ति शेयर मैडनेस, हार्मलेस मैडनेस, इजंट इट? इट इज रियली हार्मलेस. इनफैक्ट इट इज वेरी यूजफुल फैक्टर इन अवर लाइफ, भक्ति, डिवोशन. यू नो, एक बार गुरुदेव बोले थे, जो भक्ति के सागर में डूबता है वही जीवन में तैरता है. यहां लाइफ जैकेट पहन के कूदने की जरूरत ही नहीं. ऑलरेडी लाइफ गार्ड है हमारे साथ. सो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट दिस एस्पेक्ट वी नीड टू हैव इन अवर लाइफ, भक्ति. और जिन लोगों को नहीं भी लग रहा है, अभी नए नए भी आए हो इस मार्ग पर, यू डोंट हैव टू जज योर सेल्फ. Don't keep judging yourself. Know that it is already there in the seed form. One day it will get sprouted for sure. So bhakti jeene ke liye hoti hai, jeevan ko sundar banane ke liye hoti hai, judge karne ke liye nahi. And when we think of Gurudev, how do we feel inside? Just tell me. If I announce, okay, he is joining this meeting soon, what will happen? That excitement, no, oh my God, heartbeats will change, isn't it? No? इसलिए मैं अक्सर शेर बोलता हूं कि वक्त सारी जिंदगी में दो ही गुजरे हैं कठिन, एक तेरे आने से पहले, एक तेरे जाने के बाद. होश की बातें करूंगा होश में आने के बाद. it's so beautiful, no? जैसे मैंने गुलाब जामुन का एग्जाम्पल दिया, the sweetness in that गुलाब जामुन is just like bhakti in us. It makes our life sweeter, smoother, effortless. Disciple or devotee mein yahi to farak hai. Disciple has come to guru for particular reason, to seek something. Devotees are there with guru to dissolve everything, to get dissolved there. There is no agenda, only agenda is guru. There is no abhyas, only subject is guru. There is no demand because guru commands our life. So ye bhakti ke marg par hum sab hai, gyan ke, bhakti ke. So we have to feel blessed about it. Don't you think so? Don't you agree with me? Na to ye time pe dekho, aur kuch TV mein serial wagera mein idhar udhar vak jata hai hamara. ऐसे नहीं कि हमारे लाइफ में प्रॉब्लम्स आते नहीं, चैलेंजेस आते नहीं. आते कि नहीं आते ना? एक ही व्यक्ति के जीवन में प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस नहीं आते, डेड वन. सो हमारे लाइफ में भी आते हैं चैलेंजेस, पर वी नो दैट वी कैन सरमाउंट एनी प्रॉब्लम, सरपास एनी इश्यू इन अवर लाइफ, बिकॉज द बिगर पावर इज देयर विथ मी टू टेक गुड केयर ऑफ मी. See, one day we are going to go over. It is the fact of the life. But before that, how we want to live, it's up to us. The more we get soaked in this devotion, the more life will blossom. No? What do you say? एक बार एक टॉक में गुरुदेव ने बोला था कि वो भक्ति से आप भजन, एक भजन भी गाओगे ना, ईश्वर की अनुभूति उसी वक्त आ जाएगी. पर सिर्फ मुंह से गाते रहोगे, सालों साल भी यहां आके गाते रहोगे, तो भी ईश्वर नजर नहीं आएंगे, ना अपने अंदर ना कहीं और. And tell me if I'm wrong. Nowadays when we sing ghazals also, songs also, filmy songs, don't we visualize Gurudev in that also? And he says, "Jiya dhadak dhadak ja." For whom? For him. No. So, हर चीज में जब वो दिखने लगे तो ये भक्ति का लक्षण हो गया ना. हम गाते कि नहीं, विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला, है कि नहीं, माझा विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल, कि उसमें देखो कितना सुंदर लाइन्स है जो गुरुदेव ने बोले. कावळ्याच्या काळेपणात पापणात विठ्ठला,
दही भाताच्या शुभ्रतेत विठ्ठल जिथे पाहू तिथे माझा विठ्ठल कणा कणात पांडुरंग विठ्ठल। ये भक्ति है कि हर जगह नो इन मराठी वि से जई स्थली काष्ठी पाषाणी जहां देखूं इसमें उसमें फूलों में पत्थरों में तेरा ही नजर आए मुझे, तेरी याद आए मुझे। और वैसे भी बाकी और इवेंट्स याद रख के करना भी क्या है ना? जस्ट इफ वी सी अवर लाइफ, इफ वी रिकलेक्ट दोज मोमेंट्स बिफोर डूइंग द फर्स्ट प्रोग्राम वेयर वी रियलाइज्ड that Gurudev has come in our life. Before that, if you see that life, how it was and now how we are. Nahi? Sahi bol raha hu kya main? So isme lage rehna, chutne nahi dena. भक्ति में जो हमारा भरण पोषण करे, जो जानने का माध्यम है, जो हमें तारती है और जो पवित्र शुद्ध है, वो भक्ति है। ठीक है, और अपना अपना वे है। देखो, नो बडी इज हियर हु कैन डिक्टेट एंड टेल यू हाउ योर रिलेशन शुड बी विद गुरुदेव। इट्स योर यूनिक रिलेशन विथ हिम, नर्चर दैट, मेंटेन दैट। व्हाट? And many of us are couldn't go to ashram this 1 year and a half. We know how longing is, isn't it? Yeah. So longing purifies love, bolte na Gurudev. The more we are into that longing, the more that devotion will get cleansed. और ये भक्ति कैसे और कैसे अंदर पनपेगा और कैसे होगा? जितना हम अपने आप में मस्त रहेंगे, जितना हम अपने आप में गोते मारेंगे उतना होगा। आपने देखा एडवांस कोर्स के पहले हमारा एटीट्यूड कैसे होता था? वेर एवर यू यूज टू गो फॉर पूजा, यज्ञ और चैंटिंग, वी यूज टू सिट देयर एंड कीप अवर आईज ओपन एंड वॉच हियर एंड देयर लाइक मंकीज। नो, मंकीज आर क्यूरियस इन अदर्स लाइफ, व्हाट इज हैपनिंग अराउंड अस हियर देयर, व्हाट पंडित इज डूइंग, व्हाट दिस गाय इज डूइंग, दैट गाय इज डूइंग। बट आफ्टर एक्सपीरियंसिंग एडवांस कोर्स, व्हाट हैज हैपेंड? We don't even realize when our eyes are closed and we deep into the meditation. No? Sahi bol raha hu kya? Puna puna, hai na? Asangoham puna puna. That is the gist of advanced course. Same bhakti ke seed mein jaake, root mein jaake, usko aur strong ban jata hai. Banane ki bhi zarurat nahi, ban jata hai. Ek alag sthirta aane lagti hai bhakti. So keep repeating silence program. Gurudev says, no, prayer within breath is silence. Yeah, wisdom in words is silence. No? Smiling with all our existence is silence. And if we have to make sense, it has to come from silence. So you experience that course again and again. Puna, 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 puna. हमारे भक्ति, हमारे श्रद्धा को और मजबूती मिल जाता है। Is that clear? You have any questions you can ask me? If I know, I will let you know. भैया बिना पूछे ही आपने बहुत क्वेश्चंस के आंसर दे दिए। मेरी छुट्टी जल्दी फिर। बहुत क्वेश्चन के आंसर दे दिए। जस्ट भैया कपल ऑफ देम आर रिमेनिंग कि खुद में भक्ति अगर कम लग रही हो तो कैसे जगाए, बच्चों में कैसे जगाए? हाउ डू वी नो दैट यू आर अ भक्त? सी एज आई टोल्ड यू डोंट कीप जजिंग योरसेल्फ वेदर आई एम भक्त और नो, यू अज्यूम दैट यू आर डिवोटी, यू आर अ डिवोटी, मान के चलो तो वो होने लगेगा। और अगर जज करते बैठोगे तो हो तो भी नहीं हो ऐसा लगने लगेगा। ओके, एंड देयर इज नो लाइक पाव किलो भक्ति एंड 5 kgs ऑफ भक्ति, ऐसा नहीं होता है। किसी का बड़ा छोटा भक्ति ऐसे कोई, देयर आर नो पैरामीटर्स। जिसकी व्याख्या ही नहीं है वो भक्ति है। तो मेरी ज्यादा तेरी कम कैसे होगा? है सो है, आइदर इट कैन बी देयर, बट आई टेल यू नो पर्सन इन दिस वर्ल्ड इज डिवाइड ऑफ भक्ति, डिप्राइव्ड ऑफ भक्ति। You like somebody, like something to its core, you are a devotee. Okay? And to experience this more and more, we should meditate, like Sahaj Samadhi course kijiye. Silence program again and again, I would say. Yeah.
मैं खुद अभी देखो पिछले वीक में मैं खुद किया और मैं रिपीट करते रहता हूँ, मैं भी आप भी करते रहें, इट्स सो ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस. द मोमेंट गुरुदेव से दैट संगो सो ब्यूटीफुल, ऐसा लगता है माय गॉड इतना सुर इतना स्वीट वॉइस किसी का हो ही नहीं सकता. इट गिव्स सोलेस नो ट्रेवर सोल, व्हाट डू यू से, कोई दुख नहीं है पर मलम लग जाता है पता नहीं कैसे. Keep doing that. Silence. Huh? Yeah. भैया आप साइलेंस का बता रहे हो तो वी आर हैविंग अ साइलेंस कोर्स, वी आर ऑर्गेनाइजिंग गुरु पूर्णिमा स्पेशल, गुरुदेव विल ऑफ कोर्स कम लाइव एंड गिव दर्शन टू एवरीबॉडी एंड यू आर हैविंग इट विद काशी भैया, सो दिस इज फॉर एवरीबॉडी टू नो. जयेश एंड पूजा विल शेयर द लिंक्स ऑन द चैट बॉक्स, यू कैन रजिस्टर योर सेल्फ. भैया एक और क्वेश्चन आ रहा है कि भक्त को सेवा कैसे करनी चाहिए, भाव से करनी चाहिए या युक्ति से करनी चाहिए? बोथ बोथ, दोनों चीजें जरूरी है. मूवी देखना जरूरी है कि सुनना, मोबाइल इंस्ट्रूमेंट जरूरी है कि नेटवर्क, दोनों. ठीक है ना. और भक्त है मूर्ख नहीं है, कई बार ये लोग समझते हैं भक्त माने मूर्ख होना कि भाव में बहते जाना, ऐसे नहीं. अरे भक्त भक्त आर वेरी इंटेलिजेंट, they are very sharp. Only thing, they don't take undue advantage of others because they themselves are advantages to others. Okay. और देखो ये advanced course काशी भैया खुद ले रहे, he is very experienced teacher. मैं teacher भी नहीं था तब से उनको course लेते, मतलब उनको सेवा करते हुए देख रहा हूँ. इतना अनुभव है गुरुदेव के साथ रहने का, इतने उनके पास stories रहेंगे, अनुभव रहेगा. और लोग आजकल हमारे इधर भारत में बोलते हैं कि नहीं सदियों से कि भाई जब तक काशी यात्रा पूरी नहीं हो जीवन सफल नहीं, काशी जी खुद आ रहे आपके पास. देखो सिर्फ क्षेत्र में शक्ति है ऐसा नहीं है, व्यक्ति जब वो खुद ज्ञान में रहना शुरू होता है तो वो खुद एक शक्तिपीठ हो जाता है. एंड काशी भाई सच पर्सनैलिटी नो, उनके प्रेजेंस में आपको अनुभव आने लगेगा, इतने साल का निचोड़ मिल जाएगा उनके भक्ति का. भैया ये सेशन तो कंप्लीट ही नहीं होगा अगर आपकी भक्ति की कोई हम कहानी ना सुने, सम एक्सपीरियंस ऑफ भक्ति विद गुरुदेव, योर गुरु स्टोरी भैया. मैंने तो आप लोगों ने बहुत बार सुना है ना, अभी तो ऑलमोस्ट सब हो गया. सो वी थिंक ना दैट वी आर इन लॉकडाउन पीरियड, वेदर गुरुदेव रिमेंबर्स अस और नो, वेदर ही thinking, even thinking about us or no, he doesn't know us personally, but it doesn't matter actually. वो हम जैसे नहीं है ना कि अरे मैं नाम बुलाया तो मैं जानता हूँ, उनकी प्रेम का अलग ही रूप है, वो हम नहीं समझ पाएंगे घर में बैठ के. एनालाइज करेंगे तो नहीं समझेंगे, अनुभव करेंगे तो पक्का समझ में आएगा. तो ऐसे ही जब मैं ये लॉकडाउन में एक बार गया, this should be here, हाँ, it shouldn't go anywhere. So, हाँ. तो देखो भैया ये लाइव ऑन मेनी फेसबुक पेजेस, दैट्स ओके, दैट इज ओके, ये मेरा स्टाइल है बोलने का. द मोमेंट यू से दैट डोंट शेयर एनीवेयर, पीपल स्प्रेड इट इवन मोर. दिस इज कॉल्ड रिवर्स साइकोलॉजी. सो आई वाज वी वर डिस्ट्रीब्यूटिंग नो दिस फूड ग्रेन्स पैकेट्स, धारावी वी हैड गॉन लास्ट ईयर एंड क्या हो गया, मेरे मास्क का जो स्ट्रैप था वो टूट गया था. And I didn't bother to wear another mask. So I was just like that. वो बगैर मास्क का मैं दे रहा था और वो सब आ गए, घर पे आ गया मैं. And then suddenly I got a call. मैंने फोन देखा उधर ही, मुझे I mean breathing pattern changed. The moment I took the phone, अरे तू बगैर मास्क का क्या घूम रहा था वहां पर? And I was completely shocked. We all know Guru all is all knowing. But when actually it happens, no, we get frozen. वही मेरे साथ हुआ. I mean, ये कहाँ कैसे मालूम पड़ा उनको? Immediately called the moment I reached, अरे तू क्या बगैर मास्क का घूम रहा था? देखो हम भी पहनते हैं. You tell everybody, nobody should go out without mask. Take proper precaution. So then I thought, privacy नहीं है life में. हमारे आपके सभी के, मेरे लिए ये मास्क का एग्जाम्पल था, आपके लिए कुछ और होगा. ये चीजें सटल लेवल में होती है ना, कई बार नोटिस में नहीं आती.
So he is our shield. Know that. The moment we are connected with him, he is always and in always are there with us. ऐसे थोड़ी बोलते हैं हमारे कल्चर में, ये तन विष की बेल रे गुरु अमृत की खान, शीश दिए जो गुरु मिले तो भी सस्ता जाए. So keep that humility inside, keep that devotion alive inside. That is it. भैया एक क्वेश्चन है कि ये भक्ति के भाव में गला क्यों भराता है और आंख से अश्रु क्यों आते हैं? अच्छा, तो आपको क्या भर के चाहिए बताइए. अरे ये जो अभी मुझे बताओ, जो गला भराता है वो दुख में भी आता है, पर ये जो भक्ति में गला भराता है वो अच्छा है कि नहीं? देखो कितना सुंदर लगता है वो. सौरों में when we get choked, we feel shrunk. And in devotion, when our throat gets choked, we feel expanded. This is the major difference. हम सब सुग्रीव बन जाते हैं. ग्रीव माने गला, सुग्रीव माने सुंदर गला. सुंदर गला मतलब गाने से नहीं, सुंदर गला माने जिसका गला सिर्फ कृतज्ञता से भरता है, दुख से नहीं. हमारे राम जी का याद आता है, हम सुग्रीव बनते हैं कि नहीं? अरे भाग्य की बात है. और आंख में पानी आता है वैसे बोलते हैं गुरुदेव. इन दिस नो मॉर्टल वर्ल्ड व्हेन वी गेट टीयर्स, तो स्वर्ग से एंजल्स आते हैं वो कलेक्ट करने के लिए. बिकॉज इन हेवन एवरीथिंग इज देयर, ऑल सॉर्ट्स ऑफ लग्जरी, बट दिस टीयर्स ऑफ ग्रेटिट्यूड. सो द एंजल कम्स लाइक अ बेगर टू कलेक्ट दिस टीयर्स ऑफ ग्रेटिट्यूड. फील रिच इफ यू आर हैविंग दैट टीयर्स ऑफ ग्रेटिट्यूड. लेट इट फ्लो. Isn't it? Because this is our life flow. Clear है? Okay. अभी मेरे बातों से ज्यादा आपके कान भर जाए गले से ज्यादा, उसके पहले मैं रुक जाता हूँ. ठीक है. तो देखो सब लोग आप लोग करो साइलेंस प्रोग्राम. और गुरु पूर्णिमा बोलते हैं ना, गुरु अमावस्या नहीं होता कभी. पूर्णिमा जहां पूर्णत्व है वही गुरु है. लाइफ इज एट इट्स पीक, दैट इज वेयर गुरु इज. गुरु का मतलब ही वो विशाल, विस्तृत, वास्ट, अनफादमेबल. दैट इज गुरु, वास्ट, डीपर देन द ओशन एंड वास्टर देन द स्काई. तो ये गुरु पूर्णिमा का वक्त, उस वक्त ये देखो नाम गुरु पूर्णिमा है, पर ये भक्तों का दिन है हमारा. दिस डे इज नेम्ड आफ्टर गुरु बट डेडिकेटेड टू डिवोटीज. सो यू डू अ साइलेंस प्रोग्राम. Everybody, let us get soaked in that silence with you and your guru. Nobody else should dare in between. आप देखो पहले हम हॉल में जाके कोर्सेस करते थे, आज गुरुदेव असंगोहम की आवाज, वो ध्यान की आवाज आपके घर घर गूंजेगी. ये घर कोई मंदिर से कम है क्या पवित्र अभी? मंदिर तीर्थ क्षेत्र हो गया हमारा घर, जिस घर में गुरु की आवाज गूंजे. तो आप करो, सब लोग करो गुरु पूर्णिमा के वक्त साइलेंस प्रोग्राम का मस्त. एंड देन एंड ऑफ इट देन गुरुदेव विल कम एंड विल टॉक. इट विल बी लाइक द आइसिंग ऑन यू नो केक, चेरी ऑन द केक. ठीक है जयेश जी, इज डन. थैंक यू सो मच भैया. गुरुदेव और काशी भैया आएंगे तब तो हमारा कृतज्ञता से कंठ भरता है. आपका सेशन सुन के भी ऐसा हो गया है ना, बहुत लोगों के साथ. पीपल आर शेयरिंग ऑन पर्सनल चैट विद अस. थैंक यू सो मच अमोल भैया फॉर गिविंग योर टाइम टू अस. एंड वी लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग एवरीबॉडी टुमारो. कल काशी भैया के साथ सेशन है चक्र का ज्ञान, है ना, डीमिस्टिफाइंग द चक्रास. तो इट इज फ्रॉम 8:00 टू 9:00. प्लीज जॉइन अस टुमारो. वी विल शेयर द लिंक्स विद यू ऑन अवर व्हाट्सएप ग्रुप्स. सो जॉइन अस टुमारो. And join us on Saturday and Sunday for special satsang with Nitin Davar, Tanmay Mishra, and in the advanced course. Jai Gurudev. Those who want information can stay back in this meeting. We will share our numbers and the message. You can call and connect with us. And all the information about Kashi Bhaiya's courses is on the link bit.ly/kashijiteaches. Okay, you can check all the upcoming courses with Bhaiya.
गुरु पादुका स्तोत्रम चैंटिंग एएमपी ऑनलाइन मेडिटेशन एंड ब्रेथ वर्कशॉप इज हैपनिंग टू यू कैन गेट एवरी इंफॉर्मेशन ऑन दैट लिंक जय गुरुदेव सी यू टुमारो